फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपको क्रिस्पी साबूदाना वड़ा की रेसिपी बताऊंगी। साबूदाना वड़ा आप व्रत में, ब्रेकफास्ट में या टी टाइम स्नैक में या पार्टी स्टार्टर की तरह भी बना सकते हो। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। आप उसे दही के साथ या धनिया की चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। तो आप ये मेरी रेसिपी जरूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसे ही नई रेसिपी के लिए प्लीज आप बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिए। तो साबूदाना वड़ा के लिए मैंने इधर लिया है 1 कप साबूदाना। मैं इसे वॉश करके भिगो दूंगी। तो मैंने साबूदाना को वॉश कर लिया है। 1 कप पानी डाल के हम उसे भिगो देंगे 3 घंटे के लिए। 3 घंटे के बाद आप देख सकते हो साबूदाना अच्छे से सोख हो गया है। अगर पानी है तो हम निचोड़ के पानी निकाल के साबूदाना को एक बाउल में निकाल देंगे। इसमें बिल्कुल पानी नहीं है, मैंने एकदम निचोड़ दिया है। और अभी हम 1 कप से थोड़ा ऊपर उबले हुए आलू मैश करके मैंने ऐड कर दिए हैं। आधा कप हम डाल देंगे पीनट पाउडर, सिंगदाना का पाउडर। मैंने इसे बहुत बड़ा बड़ा नहीं पीसा है। और 1 टेबलस्पून अदरक मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे, या आपके स्वाद के अनुसार। नमक, सेंधा नमक हम यूज़ करेंगे व्रत के लिए, अगर आप बना रहे हो तो। नहीं तो आप नॉर्मल नमक भी यूज़ कर सकते हो। और हाफ हम नींबू का रस निचोड़ देंगे। और 1 टीस्पून जितना हम पीसी हुई शक्कर ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो मत ऐड कीजिए। और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। सिंगदाना, मूंगफली को मैंने सेक के उसके छिलके निकाल के मैंने उसे मिक्सी में पाउडर जैसा कर दिया था। उसे हमें बहुत बड़ा बड़ा नहीं पीसना है। हम थोड़ा पाउडर जैसा पीसेंगे तो ये अच्छा बाइंडिंग आएगा। अच्छे से मिक्स करके मैं देख लूँगी बाइंडिंग आ रहा है तो ये मिक्स हो गया है। अभी मैं उसमें डाल दूँगी 2 बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ धनिया। अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी हम उसे टिक्की के शेप दे देंगे। अगर आपको राउंड बनाना है तो राउंड भी बना सकते हो। तो सारे बड़े मैं ऐसे बना लूँगी और अभी हम उसे डीप फ्राई करेंगे। तो तेल हमारा मीडियम गरम था, उसमें मैं सारी टिक्की साबूदाना वड़ा ऐड कर दूंगी। और हम मीडियम आंच पर ही ब्राउन हो जाए, गोल्डन ब्राउन, तब तक हम फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हो वड़े एकदम अच्छे से बाइंडिंग हुआ है। अगर आपके वड़े अलग हो रहे तेल में तो आप सिंगाड़े का आटा 2 बड़े चम्मच जितना ऐड कर दीजिए, तो वो अलग भी नहीं होंगे। तो हम दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने देंगे। और एक ट्रिक इसमें ये भी है कि जब भी आप आलू बॉईल करें तो उसके छिलके निकाल के आप उसे 1 से 2 घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख दीजिए, फिर उसको मैश कर दीजिए। तो हमारे साबूदाना वड़ा है वो ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और ये तेल में बिल्कुल अलग भी नहीं होंगे। मैं एक और बार पलट दूंगी। और साबूदाना वड़ा को दोनों साइड फ्राई करने में लगभग 3 से 4 मिनट लगेगी। तो 4 मिनट में हमारे साबूदाना वड़ा फ्राई होके ऐसे गोल्डन ब्राउन जैसे हो जाएंगे। तो हमें ये कलर चाहिए, तो अभी मैं उसे किचन पेपर पर निकाल दूंगी। और ये साबूदाना वड़ा गर्मा गर्म ही बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये बाहर से एकदम क्रिस्पी है और दही के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास हरी चटनी है तो आप वो भी ले सकते हो। तो आप ये मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको साबूदाना वड़ा की रेसिपी